ये मेरी होंडा यूनिकॉर्न है जिसे 15 साल से ज़्यादा हो चुके हैं। 2008 का मॉडल है और इसे हल्का सा मॉडिफाई किया गया है। बस इसका हेडलाइट, हैंडल, मिरर्स और इंडिकेटर लगाया है और प्लस आज ही ये टैंक टाई लगाया है जिससे लुक थोड़ा चेंज हो गया है। इसके टैंक थोड़ी सी डैमेज था कलर, इसलिए टैंक टाई ऐड किया है। होंडा यूनिकॉर्न।